हेलो किड्स। आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं बर्ड्स नेम, पक्षियों के नाम। मैना, MYNA। मैना मीन्स मैना। hen, HEN। hen means मुर्गी। bat, BAT। bat means चमगादड़। kite, KITE। kite means गरुड़। peahen, PEAHEN। peahen means मोरनी। मैना means मैना। hen means मुर्गी। bat means चमगादड़। kite means गरुड़। peahen means मोरनी। यह है बर्ड्स नेम। अगर किड्स आपको आज का वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। बाय।